अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं खुशामदीद कहता हूं अपने तमाम भाइयों को अपने इस चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आज आप देख सकते हैं कि हमने ब्रांड न्यू एक पिस्टल लाया है जिस पर आज हम रिव्यू लेने वाले हैं कि ये एक लोकल मेड 30 बोर पिस्टल है जिसका आज हम रिव्यू लेंगे और आपको बताएंगे कि ओरिजिनल में और आप अगर ये बाय करते हैं तो इसमें क्या फ़र्क आ जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर बात की जाए सिंपल फ़र्क की, तो पहला फ़र्क तो ये ओरिजिनल के लिहाज से बहुत चीप होता है। चीप मुराद सस्ता होता है, मतलब कि वो आपको मिलेगा 35 से 40 हज़ार रुपये का तकरीबन 7 शॉट, और ये आपको मिलेगा तकरीबन 12 से लेके 15,000 रुपीज़ का बिल्कुल ब्रांड न्यू। पर आपको आज इसकी कुछ दिखाते हैं फॉल्ट्स। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं पहले आपको एक चीज़ से आगाह करता जाऊं कि ये अभी तक एक इसने फायर भी नहीं किया है, मतलब अभी तक जो इसका यूज़र था उसने इससे एक बार भी नहीं चलाया। गौर से देखें, अगर कैमरा आपको दिखा सकता है कि ये बिल्कुल अभी ब्रांड न्यू है, इसके बिल्कुल यूज़ नहीं किया गया अभी तक। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या आपको जो है ना फ़र्क नज़र आएंगे और बनिस्बत ओरिजिनल के। तो पहली बात अगर इसकी की जाए, जो मैंने इसको थोड़ी देर में यूज़ करते करते इतनी इसकी बुरी एक बात पकड़ी है, तो थोड़ा छोटा सा मसला, पर एक न्यू चीज़ में वो मसला नहीं होना चाहिए। अब इसको ज़रा गौर से देखें, मैंने अगर गलती से यहाँ पर हाथ रख दिया है ना तो ये चल नहीं रहा। देखें, अभी ये बिल्कुल न्यू है, एक फायर तक इसने नहीं किया और इसकी ये हालत है। इसलिए लोकल मेड को रिकमेंड नहीं किया जाता क्योंकि इनमें ऐसे बहुत सारे फॉल्ट आ जाते हैं। अब देखें, मैं इसको थोड़ा सा नीचे प्रेस करता हूँ। अब मैंने इसको नीचे से पीछे किया, तब ये हुआ अड़ जाता है, मतलब कि नीचे इसके और इसके बीच में जो पतरी होती है उसका प्रॉब्लम है इसके अंदर। इतना बड़ा प्रॉब्लम तो नहीं है, पर अब सोचने की बात है, एक बंदा 12,000 रुपये ताज़ा लगा के आता है और ऐसे करता है, तो ऐसे करता ही रह जाता है और वो चलता ही नहीं है। तो फिर ये कुछ फॉल्ट्स आ जाते हैं। उसके अलावा अभी तक इसको एक फायर भी नहीं करके देखा गया। तो अभी इसकी ये हालात हैं कि इसका एक बटन काम नहीं कर रहा। इसको जब नीचे आप प्रेस करेंगे तो इसने चलना है, ऊपर इसने चलना ही नहीं है। क्यों नहीं चलना? क्योंकि इसकी पतरी में मसला आया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये एक विनामैक्स कंपनी, इसके ऊपर लिखा हुआ है काल 30 बोर पिस्टल विनामैक्स, और ये इसका बॉक्स है। एक बहुत ही लोकल किस्म का 3rd क्वालिटी का बॉक्स है, देख लें, जिसमें आया है कीप आउट ऑफ रीच ऑफ अनऑथराइज्ड पर्सन, मतलब कि बगैर लाइसेंस बंदों को जो है वो ना दी जाए ये गन। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जिसने मेरे दोस्त ने बाय किया है वो उसने सदर से शॉप से बाय किया है तकरीबन 12,000 रुपये का, और उसने बड़े शौकिया तौर पर इसको बाय किया था। तो उसने अभी तक चला के भी नहीं देखा हुआ था। अभी मैंने उसको, जब उसने मुझे पकड़ाया तो मैंने उसको बताया, मैंने कहा यार ये देख इसमें क्या क्या फॉल्ट हैं। इसीलिए कहा जाता है कि आप ओरिजिनल लें। मैं ये नहीं करता, इससे डिसएग्री नहीं हूँ कि ये जो लोकल मेड पिस्टल्स हैं ये बुरे होते हैं। कई बार मेरे पास खुद अपना एक ज़ाती पिस्टल है जो लोकल मेड है, वो मैं आपको चला के दिखाऊं तो वो बिल्कुल जैसे वलैती की चाल होती है, चाल ढाल होती है, और जितनी मर्जी गोलियां डाली हैं, जौन सी मर्जी गोली डाली है निकल जाएगी। तो फिर इनकी ये मिसाल आ जाती है कि चले तो चांद तक वरना फिर शाम तक। तो अगर आप एक पायदार पिस्टल बाय करना चाहते हैं तो आपको मैं रिकमेंड यही करूँगा कि आप जाकर ईज़िली एक ओरिजिनल पिस्टल बाय करें, ज़िंदगी में एक ही बार करें, ताकि आपको उसको रोज़ रोज़ सफाइयाँ ना करनी पड़े, कभी उसको जंग ना लग रहा हो, कभी उसका बटन ना ख़राब हो रहा हो, कभी उसका इजेक्टर ना ख़राब हो रहा हो, कभी वो गोली ना फंसा रहा हो। तो मेरे ये आज वीडियो बनाने का मेन मकसद ये था कि मैं आप लोगों को आगाह कर सकूं कि ये चीज़ बाय करने से पहले ये आपको एक रिस्क होगा कि आपको इसका कुछ गारंटी नहीं है। ये एक बार बॉक्स से बाहर आ गया है तो ये आपका है, उसके बाद ये चले ना चले, बेशक उधर ही फेंकना पड़ जाए, इतनी इसकी बुरी हालत हो। पर ऐसा को बहुत कम औकात होता है कि बहुत कम, मतलब अगर 90% में से 40% चांस होते हैं या 50% चांस होते हैं कि आपका पिस्टल अच्छा निकलेगा। बाकी यही चांस होते हैं कि भाई आया है, लोकल आया है, बस चल गया तो चल गया, वरना कोई चक्कर नहीं है। तो मैं आपको फ़िलहाल यही दिखाना चाह रहा था कि मेरे पास एक पिस्टल है। अगर मैं मज़ीद मेरे पास बुलेट्स हुई मौके पर तो मैं आपके एक फायरिंग रिव्यू भी दे दूँगा इस पर। तो अगर आप कमेंट करते हैं नीचे तो मैं ज़रूर फायरिंग रिव्यू दे देता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये मेरे पास है। तो बाकी ये बहुत एक देखा जाए तो नया पिस्टल है, बंदे को उठाने में तो बड़ा मज़ा आ रहा है, पर अब चलाऊंगा तो पता चलेगा। तो लिहाजा इसी के साथ दोस्तों मैं अपने सब्सक्राइबर से इजाज़त चाहता हूँ। आपका होस्ट मलिक हमज़ा, अल्लाह हाफिज़।